दोस्तों, आपकी स्क्रीन के ऊपर ये जो आप पेज देख रहे हैं वो एक वेबसाइट का पेज है जहां से मैं मेरी यूट्यूब चैनल के लिए अलग अलग एक्सेल रिलेटेड टैग्स को कॉपी करता हूं। तो यहां पर आप ये जो अलग अलग टैग्स देख रहे हैं वो एक्सेल रिलेटेड है, जिसे मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं और यहां पर मैं एक्सेल सीट को ओपन करके इसे मैं यहां पर पेस्ट कर देता हूं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हर एक टैग को एक कॉमा ने सेपरेट किया हुआ है, मतलब कि हर एक टैग को एक कॉमा सेपरेट कर रहा है। लेकिन दोस्तों, मुझे ऐसा रिजल्ट नहीं चाहिए। मुझे रिजल्ट चाहिए कि ये जो टैग्स हैं वो एक के नीचे एक शो हो जाए एक ही सेल के अंदर। तो दोस्तों, एक्सेल में कोई ऐसी ट्रिक है जिसकी मदद से हम इन सभी टैग को एक के नीचे एक शो कराए एक ही सेल के अंदर न्यू लाइन कैरेक्टर के फॉर्म में? तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं ऐसी ही एक ट्रिक शेयर करने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप ये काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें उसी सेल को सिलेक्ट करना है जिस सेल में ये सभी टैग्स कॉपी हुए थे। तो मैं यहाँ पर इस सेल को सिलेक्ट करूंगा, पहला ही सेल जहां पर आप ये सभी टैग्स देख सकते हैं जो कॉमा सेपरेटेड है। फिर हमें टाइप करना है Ctrl+H। तो कुछ इस तरह का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। फाइंड व्हाट में हमें टाइप करना है कॉमा, क्योंकि ये हर एक टैग कॉमा सेपरेटेड है। और यहाँ पर नीचे रिप्लेस विथ हमें करना है Ctrl+J। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा डॉट ब्लिंकिंग हो रहा है। अब हमें यहाँ पर रिप्लेस ऑल कर देना है, यहाँ से हमें ओके कर देना है और इस डायलॉग बॉक्स को हमें बंद कर देना है। अब यहाँ पर ऊपर आप व्रैप टेक्स्ट नाम का टूल देख सकते हैं, इसे हमें एक बार क्लिक करना है, फिर हमें दूसरी बार भी क्लिक करना है। तो देखिए रिजल्ट हमारे सामने है। इस कॉलम को मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि हर एक टैग एक के नीचे एक शो हो गया है एक ही सेल के अंदर न्यू लाइन कैरेक्टर के फॉर्म में, और यहां पर हर एक टैग में से कॉमा भी निकल चुका है। तो दोस्तों, कहीं भी आपको एक्सेल में कुछ इस तरह के काम की ज़रूरत पड़े तो आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी चैनल के कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, हैव ए नाइस डे।